अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी वीडियो है जी इरिगेशन डिपार्टमेंट के जो टाइपिंग टेस्ट होने वाले हैं जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर के, वो कब से शुरू हो रहे हैं और इसके अलावा टाइपिंग टेस्ट की तैयारी आपने कैसे करनी है, आप अपनी टाइपिंग स्पीड कैसे बढ़ा सकते हैं। आप मेरे यूट्यूब चैनल में जाएंगे तो वहाँ पर एक मैंने पूरी प्लेलिस्ट बनाई हुई टाइपिंग टेस्ट के हवाले से, आप उसको देख सकते हैं, अपनी टाइपिंग स्पीड इनहांस कर सकते हैं, बूस्ट कर सकते हैं। तो बगैर किसी देर के चलते हैं जी। अगर आप चैनल में पहली दफ़ा हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली जितनी भी वीडियोज़ हैं वो टाइमली पहुँच सके आप तक। और इसके बाद जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर की हम आपको इंटरव्यू की तैयारी भी करवाएँगे, क्योंकि अभी हमारे पास जो मैथ्स ट्रांसफर डिपार्टमेंट है उसका एक बैच चल रहा है और जैसे ही आप लोगों की टाइपिंग हो जाएगी हम आपने इरिगेशन के हवाले से भी दूसरा बैच शुरू कर देंगे। तो अगर आप टाइपिंग से मतलब अपने टाइपिंग के बाद इंटरव्यू की तैयारी करना चाहते हैं तो इस नंबर पर रब्ता करके आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में अगर ऐड होना चाहते हैं तो वो भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उसको जाके ज्वाइन कर सकते हैं। तो बगैर किसी देर के चलते हैं जी। हमारे पास सबसे पहले आपको एक नंबर पे तो आ जाएगी जी मेल भी और मैसेज भी आ जाएगा कि आपका किस दिन आपका टाइपिंग टेस्ट है। नंबर 2 पर आप यहाँ पर जाएँगे, शेड्यूल में जाएँगे और शेड्यूल में जाके यहाँ पर आपने एग्ज़ाम पे क्लिक करना है और एग्ज़ाम पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर सारे के सारे आपके टाइपिंग टेस्ट की डेट्स आई हुई हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे बीपीएससी वेबसाइट के ऊपर जनाब, तो यहाँ पर है जी असिस्टेंट लाइब्रेरियन, फिर उसके बाद इक्विपमेंट है, फिर सोशल वेलफेयर है, वेरियस है, प्लानर है, फिर जी हमारे पास बायोमेडिकल और यहाँ पर जी 29 अप्रैल जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर पंजाब इरिगेशन स्पेशलिस्ट सेक्रेटेरिएट लाहौर टाइपिंग टेस्ट है इसका जी। इरिगेशन डिपार्टमेंट का 29 अप्रैल से स्टार्ट हो रहे हैं और उसके बाद जी हमारे पास ये 29 के अप्रैल को इनका है, फिर 30 को है जी जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेटर थाल कनाल सर्कल का। उसके बाद जी 6 से है जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर हमारे पास मुल्तान का और उसके बाद जी 7 को हमारे पास है जो डीजी खान का, फिर जी 8 से शाहीवाल का। तो ये हमारे पास इस तरह से और जिन बाकी डिवीजन का रह जाएगा उनका बाद में प्लानर अपडेट हो जाएगा। तो जी 29 अप्रैल से आप लोगों के टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट हो रहे हैं। आप लोग अपनी टाइपिंग स्पीड बढ़ाने के लिए जो मैंने टिक्स आप लोग अपनी कैसे टाइपिंग टेस्ट आप लोग कैसे अपनी टाइपिंग स्पीड बढ़ा सकते हैं उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप जाकर अपनी टाइपिंग स्पीड बढ़ाने के लिए उन ट्रिक्स को फॉलो कर सकते हैं। दुआ में याद रखिएगा। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफ़िज़।